Hi all. Today I'm going to continue the same what I have left yesterday. So, we were talking about COVID and diabetes. We were talking about uncontrolled blood sugar because of a steroid therapy. So I'm going to continue from there today. So first thing I'm going to discuss about the diabetic diet. You know, diabetic diet is not that, something extraordinary, but yeah, we have to be extra cautious in terms of our protein, in terms of our carbohydrate, in terms of our fiber. That's very important and we have to equally distribute it. So how we have to distribute it? Suppose you have a 6-inch plate or 8-inch plate divided into 4 equal portion, okay? One portion will be carb. One will be protein and two portions will be vegetables. This is a typical diabetic diet, diabetic plate looks like. So, क्या करना है आपने? आपकी जो खाने का प्लेट है, उसको चार इक्वल भाग में बांटना है. एक भाग में आपका रोटी, सब्जी, इडली, डोसा आएगा या चावल आएगा. एक भाग में आपका प्रोटीन आएगा, जो नॉनवेज या वेसोस, जो भी आप सेलेक्ट करते हैं. और दो भाग में वेजिटेबल्स आएगा. सो ऐसा ही आपका एक डायबिटिक का खाना होना चाहिए. Similarly, combinations are very important. The moment I ask my, patients, ki, what you have taken for the breakfast, they say, I eat very healthy, I eat only two idlis for my breakfast or I eat only two chapatis for my breakfast. But the moment I ask what is the side dish, that means with what you have taken your idlis and chapati, they say, sometime chutney, sometime curd, sometime tea, sometime gunpowder, and sometimes they just feel blank. So combinations are very important. The moment you are taking two idli or two chapati, that's completely okay. But what are the side dishes? That's more important. And side dish should be a protein for sure. Side dish should be a fiber for sure. If you want, you can go for a combination of protein and fiber like raita, sambar, kaddu wali dal, palak wali dal, like they say kut, and in Tamil. And I know a little bit of Tamil now. And what you say, paneer with capsicum, paneer with palak, mixed veg raita already I said, right? Or you can take mushroom matar, or you can take soya chili, soya with capsicum and all. So these are the good sources of protein and fiber, the combination. Agar, aapko akele lena hai, then you can have idli, sambar and chutney. You can have roti, sabji and dal, or roti, sabji and dahi. You can have your upma, veg poha with lots of vegetables and sprouts in that. So, aise karke you can make a proper combination for your breakfast. Agar suppose you are going only for poha, for example, or you are going only for upma, what you can do? You can take one portion of chuda or rava, whatever you are having. One portion of protein, this you can have some sprouts and some nuts, that will go really good with that. And you can take 1.5 portion or 2 portion of vegetables. So, in that way, your upma and poha will be filling, plus it will be having all the fiber and proteins in that. So, isse aapka blood sugar spike jada nahi hoga for sure, and it will suit your diabetes profile. Okay? Similarly, you have to work on your lunch and on your dinner. In between, snacks are very important, and I always recommend to my diabetic person who are actually, diabetic patients who are actually obese or overweight, to indulge a protein-rich snack. Why? Because protein snack will give you some sort of satiety value, energy, but it won't spike your blood sugar. Okay? So what you can take? You can take some tofu, you can take paneer, you can take, just toss it and put some salt and pepper, and you can have some, makhana, you can have some nuts, you can have some bhuna chana, you can have some sundal, you can have some sprouts. We have so many. For a change, you can take some sambar vara, for a change, you can take some dahi vara. So, we have so many, you have to just think wisely, okay? You can have some sattu, if you're from Bihar and UP, you can have some sattamau kanji, ragi kanji from Tamil Nadu and Andhra. And like that, you can make your snack really healthy with pre-thinking, and wise thinking. So, that's very important. Bedtime snack is very important for any diabetic person because we are going to sleep for 6 to 8 hours. So we are going to, give a gap of 10 to 12 hours between your two meals. So a bedtime snack is very important, and milk is ideal. You can take haldi wala doodh, you can take some cinnamon milk, you can take garlic milk, you can take badam milk, but not ready-made powders. You have to make this in your kitchen. You can take some protein supplement that's meant for diabetic person. If you're underweight or if you really need that
यू हैव टू डिस्कस विद योर डाइटिशियन फॉर श्योर. अपनी मर्जी से कुछ भी नहीं लेना, यू कैन स्टार्ट जस्ट समथिंग. अपना डॉक्टर अपना डाइटिशियन नहीं बना है, सो दैट यू कैन टेक. मगर बेड टाइम स्नैक इज अ मस्ट फॉर एनी डायबिटिक पर्सन. सो एक डायबिटिक पर्सन का जो खाना है, दैट शुड बी स्मॉल एंड फ्रीक्वेंट मील. यू हैव टू ईट आफ्टर 2 to 3 hours फॉर श्योर, और 3 to 4 hours यू हैव टू मेंटेन अ प्रॉपर गैप. यू हैव टू डिवाइड, यू हैव टू स्प्लिट योर मील्स इन स्मॉल स्मॉल पोर्शन, और एवरी मील शुड बी बैलेंस्ड इन टर्म्स ऑफ योर प्रोटीन, कार्ब एंड फाइबर. दिस इज वेरी सिंपल, इसमें कोई भी रॉकेट साइंस नहीं है. एनी बडी कैन डू विथ लिटिल बिट एक्स्ट्रा थिंकिंग, लिटिल बिट ऑफ वाइज थिंकिंग. थोड़ा बहुत हेल्प आप अपने क्लिनिशियन से एक दो बार ले लीजिए, देन यू विल बी अ प्रो. उसके बाद यू हैव टू टेक केयर ऑफ योर एक्टिविटीज फॉर श्योर. एक्टिव रहना बहुत जरूरी है. अनटिल अनलेस यू आर नॉट सिक, आप इस हालत में नहीं है, यू हैव टू जस्ट स्टैंड एंड यू हैव टू वॉक इनसाइड द रूम, इनसाइड द बालकोनी. बालकोनी में अगर आप जाते हैं तो प्लीज मास्क पहनिए. कभी भी ब्रिस्क वॉक नहीं करना है मास्क के साथ, बट रिलैक्स वॉक इजिली यू कैन डू विथ मास्क. यू कैन डू योगा, यू कैन डू मेडिटेशन, यू कैन डू सम ब्रीथिंग एक्सरसाइज, यू कैन डू सम आसनास. दोज आर वेरी सिंपल एंड इजिली कैन बी डन इनसाइड द रूम, इनसाइड द बालकोनी. ये बहुत जरूरी है. योर स्लीप इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर योर ब्लड शुगर कंट्रोल. तो आपको अच्छे से सोना है. 6 to 8 hours स्लीप इज वेरी इंपॉर्टेंट. इफ एट ऑल नाइट स्लीप इज नॉट इनफ, यू कैन स्लीप आफ्टर यू नो लंच एंड ऑल. इन आफ्टरनून यू कैन टेक अ नैप, बट कभी भी इमीडिएटली लंच करने के बाद नहीं सोना चाहिए. यू हैव टू जस्ट वॉक फॉर हाफ एन आवर आफ्टर योर लंच एंड देन यू कैन गो एंड लाई डाउन ऑन योर बेड. ये बहुत जरूरी है. सो डाइट हो गया, स्लीप हो गया, फिजिकल एक्टिविटी हो गया. अब क्या बचा? स्ट्रेस. यस, अगर आपने सब कुछ किया एंड यू आर स्ट्रेस, यू आर हैविंग सम सॉर्ट ऑफ एंजाइटी, यू आर हैविंग सम सॉर्ट ऑफ कुछ भी एक्सेसिव थिंकिंग, जो भी सब कर रहे हैं, कोई चिंता है, कोई परेशानी है, तो ब्लड शुगर बिल्कुल भी नहीं कम होगा क्योंकि हॉर्मोन्स आपके वश में नहीं है. ओके, सो यू हैव टू ट्राई टू बी काम, थोड़ा सा रिलैक्स हो जाइए. बहुत नेगेटिविटी है, बहुत लोग मर रहे हैं, बहुत लोग बहुत कुछ हो रहा है, बट एटलीस्ट हम लोग अभी जिंदा हैं. जब तक हम जिंदा हैं, वी हैव टू रिस्पेक्ट दिस लाइफ, वी हैव टू थिंक अबाउट आवर सेल्फ, वी हैव टू बी वेरी पॉजिटिव. भगवान को थैंक यू बोलना चाहिए और अपने बदन को थैंक यू बोलना चाहिए कि अभी तक हमको संभाल के रखा है. सो दैट वेरी इंपॉर्टेंट. तो अनटिल अनलेस यू आर ब्रीदिंग, बी थैंकफुल, बी काम, बी रिलैक्स्ड. अपना विल पावर को, अपना मोटिवेशन को कम नहीं होने देना है. ये हो गया. ओके, सो अब डायबिटीज का अब आगे समझ में नहीं आ रहा है क्या बोलूँ. सो अगर कोई क्वेश्चन है प्लीज आस्क, आई डेफिनेटली आंसर. दूसरा एक जो बड़ा सवाल है कि क्या मैं कुक कर सकती हूँ या कर सकता हूँ, मुझे कोरोना है. सो दो केस होते हैं. एक तो आपको कोरोना है मगर आपके घर में किसी को और कोरोना नहीं है. दैट मीन्स इनसाइड योर फैमिली ओनली यू आर इन्फेक्टेड बट अदर्स आर क्वाइट नॉर्मल, बट द चांसेस आर देयर यू कैन ऑल्सो स्प्रेड, यू कैन बी द कैरियर. सो ऐसे केस में क्या होता है, आपको नहीं कुक करना है, आपको आराम से क्वारंटीन होना है. आपको एक रूम के अंदर रहना और आपको पका पकाया खाना मिलेगा, जो मिलेगा जैसा मिलेगा, ओनली दैट यू हैव टू टेक. सो यू कांट कुक इफ एट ऑल यू आर ओनली द सिंगल पर्सन दैट्स इन्फेक्टेड इनसाइड योर फैमिली. दूसरा केस क्या होता है कि आपको कोरोना है मगर आपके घर के बाकी लोगों को भी कोरोना हो गया है. सो इफ एट ऑल यू आर एसिम्प्टोमेटिक, अगर आप में माइल्ड सिम्टम्स हैं एंड यू आर एबल टू स्टैंड, एबल टू डू सम वर्क, आप जाइए और कुछ हल्का फुल्का, छप्पन भोग नहीं बनाना है आपको, कुछ भी इसमें वैरायटी पे ध्यान नहीं देना. यू हैव टू जस्ट थिंक अबाउट द न्यूट्रिटिव वैल्यू ऑफ द फूड. आप एक सिंपल खिचड़ी बना सकते हैं, इन दैट यू कैन पुट ऑल द वेजिटेबल्स. आप सांबर राइस या बिस्मिल्ला भात जो तमिलनाडु में कहते हैं वो बना सकते हैं, जो सांबर राइस सारा वेजिटेबल डाल के एक पॉट, वन पॉट मील जिसको हम कहते हैं, दैट यू कैन कुक. यू कैन कुक समथिंग दैट्स वेरी इजी बट येट न्यूट्रिशियस. तो आप वो सब्जी या सांबर राइस खा सकते हैं एक चम्मच घी के साथ आराम से. फॉर योर लंच डिनर तो आप आराम से खा सकते हैं. ब्रेकफास्ट में यू कैन मेक सम ऑमलेट. इफ़ यू आर अ नॉन वेजिटेरियन यू कैन टेक सम बॉइल्ड एग. इफ यू आर अ नॉन वेजिटेरियन आप टोस्ट ले लीजिए. दो ब्रेड तीन ब्रेड से कुछ नहीं होने वाला है. सो आप आराम से ब्राउन ब्रेड या व्हीट ब्रेड या मल्टीग्रेन ब्रेड जो भी आपको मिल रहा है वो ले लीजिए. आप चीज़ सैंडविच बना सकते हैं अपने लिए ब्रेकफास्ट के लिए. ओट्स बना सकते हैं, दलिया बना सकते हैं, कुछ भी जो ईजी है दैट यू हैव टू कुक इन लाइक यू नो वन पॉट मील होना चाहिए. ज़्यादा उसमें प्रिपरेशन सही होने चाहिए और आप आराम से बना सकें, ऐसा होना चाहिए. अगर आपको बैटर से कहीं से मिला, इफ़ आर अ साउथ इंडियन यू हैव द बैटर, यू कैन मेक इडलीज. इडलीज आर वे न्यूट्रिशियस. इडली को अगर आप कुछ भी नहीं है, यू कैन जस्ट पुट सम यू नो फ्लैक्सीड अगर आपके पास है तो उसको क्रश करके, उसकी गार्लिक को क्रश करके एंड घी के साथ यू कैन हैव योर इडलीज. यू कैन हैव प्लेन इडली एट टाइम, नथिंग टू वरी अबाउट. उसके बाद आप एक कप दूध जरूर पी लें. अगर आपके पास कुछ नहीं है, वी हैव टू बी वेरी यू नो क्या बोलूँ, बहुत सोच समझ के कदम रखना है. अगर आपको डायबिटीज है और आपके पास ऐसे हैं तो आपको थोड़ा सा अपने फाइबर पे ध्यान देना. इडली में फाइबर नहीं है, मतलब इतना नहीं है.
सो इडली में आप फाइबर कैसे ऐड करेंगे, तो आप उसमें क्यूमिन सीड ऐड कर सकते हैं, मेथी सीड ऐड कर सकते हैं, आप अपने फ्रिज में स्प्राउट्स बना सकते हैं जो बहुत ईजी है, आपको बस सोक कर देना है और आप इडली बैटर में वो ऐड कर सकते हैं। देखो अगेन आप चलेंगे, यू डोंट थिंक टू मच अबाउट द टेस्ट, यू हैव टू थिंक अबाउट हाउ टू मेक योर फूड पैलेटेबल, हेल्दी और कम एफर्ट्स में, बिकॉज यू कैन पुट, देखो वट विल हैपन कि यू विल फील ठीक है आई एम ओके एंड यू विल पुट ऑल योर एफर्ट्स, यू विल स्टार्ट कुकिंग, बट वट विल हैपन आफ्टर सम टाइम यू विल अगेन फील टायर्ड, और वो टायर्डनेस की वजह से आपका CRP हाई चला जाएगा, काफ़ी फीवर हाई चला जाएगा, तो वी कैन टेक द रिस्क। सो यू हैव टू बी वेरी सिंपल, वेरी वाइज, आपको फूड मेन्यू अच्छे से सेलेक्ट करना। अगर आपसे खुद से नहीं हो रहा है, टॉक टू अ डाइटिशियन, उनका हेल्प ले लो कि मैं ऐसे ऐसे हूँ और वॉट शुड आई ईट, दे विल डेफिनेटली गाइड यू। कमेंट में डाल दो, आई हेल्प यू, बट यू हैव टू, इफ इट ऑल यू आर रियली फीलिंग कि नहीं मुझे कहीं से भी खाना नहीं आ रहा है, इवन आई कांट कुक, व्हाट यू हैव टू डू, यू हैव टू टेक हेल्प ऑफ प्रोटीन सप्लीमेंट्स, यू हैव टू टेक हेल्प ऑफ दिस फाइबर सप्लीमेंट्स, व्हाट इज ऑलवेज अवेलेबल इन द मार्केट एंड व्हाट इज सेफ फॉर यू, बट दैट सप्लीमेंट शुड कम आफ्टर द डॉक्टर और डाइटिशियन एडवाइस, आपको खुद से नहीं लेना है। सो वो हो गया। और तीसरी बात, प्लीज़ वियर मास्क। अभी भी मैं देख रही हूँ, जब मैं हॉस्पिटल से घर जाती हूँ तो मैं देखती हूँ बहुत सारे सुपर वेन और सुपर वेमेन तो आराम से अच्छे से ड्रेसअप होके, शू भी बहुत अच्छा पहनते हैं वो लोग, इवन बाल बाल भी अच्छे से रखते हैं, बट मास्क नदारद होता है भैया एंड बहनों, प्लीज़ डोंट डू दिस, क्योंकि इट्स डेंजरस। आपको नहीं पता है कि एक आपकी गलती कितने हजार और करोड़ लोगों को, या हजार एंड करोड़, बिकॉज इफ यूर कैरियर, आप 10 लोग को इन्फेक्ट करेंगे, वो 10 लोग फिर 10 को इन्फेक्ट करेंगे, वो 10 फिर 10 को इन्फेक्ट करेंगे, इट्स अ चेन and you have to break the chain. So what, I really don't know what's going inside your mind. I really don't want to think about that, what's going into your head. Please use your head and wear mask. Mask pehno, hand hygiene ka follow karo. You can actually, dekho, we can't think about what government is doing and what our health bodies are doing, but at least we are responsible for what we can do and what we are doing. So do your bit. थोड़ा सा दिमाग लगाओ और एक वाइड डिसीजन लो। बहुत टफ टाइम है, बट वी हैव टू हैंडल इट केयरफुली, मिलजुल के समय कट ही जाएगा। सो थैंक यू सो मच, नेक्स्ट वीडियो फिर देखती हूँ कब बना सकती हूँ। अभी तो स्टेरॉइड थेरेपी, डायबिटीज़, ब्लड शुगर, इन सबको देखना बहुत ज़रूरी है। कोई भी क्वेश्चन है प्लीज़ पूछें, आई डेफिनेटली ट्राई टू आंसर। थैंक यू सो मच, टेक केयर।